अगर तुमने ये सॉन्ग अकेले में सुन लिया तो तुम्हारी रूह कांप जाएगी। और जब मैंने इस सॉन्ग को सुना तो मेरा क्या हाल हुआ वो तुम वीडियो के एंड में देख लेना। तो ये है हॉरर हॉस्पिटल साउंड। रूल सिंपल है, कमरा बंद, लाइट ऑफ और हेडफोन लगाकर फुल वॉल्यूम पर इसको सुनो। और जब मैंने इसको सुना तो मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे मेरे आसपास कोई घूम रहा है। इसमें कोई म्यूजिक नहीं है, इसमें बस साउंड इफेक्ट हैं जो आपको बहुत डरा देते हैं। अगर तुम भी ये ट्राई करने वाले तो हो सकता है तुम भी डर जाओ। और इसे सुनने के बाद मुझे उस रात नींद ही नहीं आ रही थी, मेरे दिमाग में वही साउंड इफेक्ट गूंज रहे थे और मैं पूरी रात नहीं सो पाया। तो मैं तो यही कहूंगा कि तुम लोग इसे ट्राई मत करना।